मौसम बदल रहा है और नए रोग उत्पन्न हो रहे हैं। मौसम बदलते अनुसार हमारे शरीर ਦੇ ਵਿੱਚ कई इम्यूनिटी पावर ਜਾਂ कई बात पित्त कफ वर्गे रोग पैदा होते हैं। इनसे बचने के लिए आपको घरेलू उपाय बताने जा रहा हूँ दोस्तों, इन्हें जरूर आजमाएं। 1 किलो गलोए की डंडी उसको ला करके काट करके वो कूट लें। कूटने के बाद एक बर्तन में डाल के 4 लीटर पानी डाल दें और गैस पर रख दें और धीमी आंच पर पकने दें। और जब आधा पानी रह जाए उतार लें, पानी को छान करके ठंडा कर लें और सभी परिवार के सदस्यों को 1-1 कप जरूर दें, आपको डेंगू होगा ही नहीं। दूसरा, जेकर किसी को डेंगू हो गया है तो पपीते का पत्ता, गलोए के पत्ते, काली मिर्च का पाउडर और सादा नमक, ये चारों चीज़ों को घोट लें। घोटने के बाद उसमें 1 पानी गिलास डाल करके उसको छान लें। छानने के बाद जो पानी छान के निकला है वो जूस जिसे डेंगू है उसे पिलाएं और उसके सेल भी पूरे होंगे और बुखार भी उतर जाएगा। रामबाण उपाय है। दूसरा, बात पित्त कफ। अभी बात पित्त कफ से बचने के लिए आप रात को सोते समय गुड़ जरूर लें। दूसरा, आप 1 आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और 1 चम्मच शहद का लें और चाटें तो आपको बात पित्त कफ से काफ़ी राहत मिलेगी। तीसरा, आप चाय को त्याग दें, तो चाय की जगह देसी चाय बनाएं। दालचीनी, इलायची और मीठी सौंफ, ये तीनों बराबर मात्रा में लेकर के कुट लें और बारीक कर लें। और जब चाय बनाएं उसमें 1 चमचा डाल दें और पत्ती ना डालें। और जब उबलने लगे तो उसमें 5-6 ग्राम ऑर्गेनिक हल्दी डालें। उसमें दूध डाल करके स्वाद अनुसार मीठा डाल करके आप लें। दोस्तों, बात पित्त कफ का बैलेंस बना रहेगा, आपको बहुत लाभ मिलेगा। आप करके देखिए, आप चाय को भूल जाओगे। जय हिंद दोस्तों। जेकर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें, अपने दोस्तों को जरूर भेजिए ताकि किसी को डॉक्टर के पास जाने की जरूरत ही ना पड़े। जय हिंद दोस्तों।